अब जो है ना माशाल्लाह से मेरी चेयर पे जाके ना बैठ गई है और यहाँ पे कह रही है कि मुझे ना कार्टून लगा दो। अभी सारे जो हमारे कंप्यूटर हैं वो बंद पड़े हैं इस टाइम। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने ना जैसे ही मैं दोस्तों उठाऊँ तो भाई का ना फ़ोन आ रहा है कि जल्दी से पार्सल आप भिजवाएँ। तो इंशाल्लाह से अभी ना हमने पार्सल भिजवाना है लाहौर के लिए और बहुत ही प्यारे प्यारे से 10 बच्चे हैं, तो इंशाल्लाह से उनको अभी भिजवाते हैं। तो चलें अभी मैं चलता हूँ, जाके ना पार्सल जो है ना वहाँ भेजता हूँ।